अस्सलाम वालेकुम। नाउ वी हैव टू डू चैप्टर नंबर 8, आर्क लेंथ एंड एरिया ऑफ सेक्टर। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू स्टार्ट फ्रॉम द शॉर्ट क्वेश्चंस। बिफोर स्टार्टिंग, व्हाट इज आर्क लेंथ, व्हाट इज एरिया ऑफ सेक्टर, फर्स्ट ऑफ ऑल वी कम टू द बेसिक लेवल। ओके, सो वी हैव टू रिपीट इट। सपोज आई हैव टू आस्क यू व्हाट इज एन एरिया। ओके, विच यूनिट यू हैव टू यूज फॉर फाइंडिंग एरिया, वट इज डायमीटर, वट इज रेडियस और वट इज पाई, बिकॉज ऑल दीज आर रिलेटेड टू दैट आर्क लेंथ। ओके, बिफोर स्टडिंग आर्क लेंथ और एरिया ऑफ ए सेक्टर, वट इज अ सेक्टर इन सर्कल, आई विल टोल्ड यू लेटर ऑन। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू डिस्कस सम शॉर्ट क्वेश्चन। ओके, एंड दैट शॉर्ट क्वेश्चन आर बेसिस ऑन द नॉलेज विच यू हैव ऑलरेडी लर्न इन प्रीवियस क्लासेस। क्लियर? सॉरी, नंबर क्वेश्चन नंबर 1, व्हाट इज द एरिया? वेरी इजी, इट इज अ मेजरमेंट ऑफ द अमाउंट ऑफ सरफेस अ टू डायमेंशनल शेप कवर्स। ओके, सपोज इफ यू हैव एनी आर्टिकल, सपोज यू हैव योर बुक, व्हेन यू हैव टू प्लेस दैट बुक ऑन अ टेबल, द सरफेस इट ऑक्यूपाइज दैट्स एरिया, दैट इज कॉल्ड द एरिया। कोई भी चीज बेटा आपके पास है, वो आप जब किसी जगह पे रखते हो तो जितनी जगह वो लेती है, जितनी जगह पे वो फिट आती है, वो उसका क्या कहलाता है? एरिया। क्लियर? Now comes to the question number 2. What unit can you use to describe area? It measured in square units, that is meter square, centimeter square. Always remember, if you want to find the length or breadth, you simply use meter, centimeter, kilometer. But if you want to find area of any article, then you have to use meter square, centimeter square, or if the distance is longer, then you have to use kilometer square. And similarly, if it is smaller, you can use millimeter square, because millimeter is a smaller unit. Clear? And always remember that area is a fundamental concept in geometry. It is very much important concept in geometry, the area. Clear? Now move towards the next question, that is question number 3. How can you define diameter and radius of a circle? The radius of a circle is the distance from the center of the circle to any point on the circle boundary. Okay? I think so. For this purpose, first of all, I have to draw a circle for you, so it becomes easier for you to learn what is a circle, now what is its radius, and all that detail. Okay? Just wait. Just wait. Okay. Oh. Okay. Suppose this one is a circle, okay? And they are saying, what is the radius? Radius of a circle is the distance from the center. It's from its center point to any point on the circle boundary, okay? I will explain again by using the diagram. Because without diagram, it's impossible for you to understand, okay? So look here, but is this one is the center point, from the its center point to any point on its radius, on its circumference. Okay, dekhen radius kya hai, uske center se uska ye puri boundary hai, is boundary ke kisi bhi point ko jab wo touch karta hai center se, to usko kya kehte hain? Radius. Ye bhi radius ho sakta hai. Okay, main is line ko zara clear kar deti hu. This one is a radius, or you can say any point from the circle to its boundary. Okay, suppose I have to take another point. I've taken another point, and now I will change the color so it will be yellow. Look here, that one is a green, that one is one. So I have to take any point from its center to its boundary is called its radius. Clear ho gaya? Or the other thing is diameter. तो diameter क्या है, इसे इसे को हम diameter में convert कर सकते हैं. चले, okay.
लीव इट। रेडियस इज क्लियर फ्रॉम एनी पॉइंट फ्रॉम इट्स सेंटर टू एनी पॉइंट ऑन इट्स बाउंड्री, ऑल दिस बाउंड्री टच एनी पॉइंट ऑन द बाउंड्री इज कॉल्ड रेडियस। ओके नाउ वी मूव टुवर्ड्स द अदर दैट इज डायमीटर। वेल द डायमीटर इज द डिस्टेंस अक्रॉस द सर्कल थ्रू इट्स सेंटर। आपने क्या करना है, आपने इसके अंदर से गुजरना है सेंटर पॉइंट से और इसको यानी इसकी बाउंड्री को टच करना है। क्लियर? अब आई हैव टू ड्रॉ फॉर यू। ओके दैट वन इज द सेंटर पॉइंट। आपने इसके सेंटर से गुजरना है और इसकी बाउंड्री को टच करना है। इन अदर वर्ड यू कैन से डायमीटर इज डबल ऑफ द सर्कल। ओके एंड रेडियस इज द हाफ ऑफ अ सर्कल। ये देखें सेंटर से गुजरा है और इसके दोनों उसको के। अब ये देखें अगर ये सेंटर से नहीं गुजरता देन दैट इज नॉट अ डायमीटर। डायमीटर मस्ट बी पास थ्रू द सेंटर ऑफ द सर्कल। ओके अब ये देखें इफ दिस लाइन दैट लाइन टचेस इट्स टू बाउंड्रीज बट इट डोंट पास थ्रू इट्स सेंटर देन इट इज नॉट कॉल्ड अ डायमीटर, इट इज एन आर्क एंड दैट इज अ टॉपिक विच वी हैव टू स्टडी लेटर ऑन। ओके सो डायमीटर मस्ट बी पास फ्रॉम द सेंटर। ओके सो वन मोर पॉइंट आई हैव टू क्लियर एंड देन वी हैव टू मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट। सो हाउ यू हैव टू कंपेयर रेडियस एंड डायमीटर, ऑलवेज ऑलवेज रिमेंबर दैट रेडियस इज द हाफ ऑफ द सर्कल एंड डायमीटर इज द रेडियस इज द हाफ ऑफ द डायमीटर। रेडियस डायमीटर का आधा है और जो डायमीटर है व्हेन यू हैव टू मल्टीप्लाई रेडियस बाय टू यू विल गेट डायमीटर। ओके सो आई थिंक सो नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू रिकॉल ऑल दैट पॉइंट विच वी हैव डिस्कस दैट आर व्हाट इज एन एरिया विच यूनिट यू हैव टू यूज फॉर फाइंडिंग द एरिया हाउ यू कैन डिफाइन डायमीटर एंड रेडियस ऑफ ए सर्कल। ओके नाउ वी कम्स टू द फोर व्हाट इज सर्कमफ्रेंस द डिस्टेंस अराउंड द बाउंड्री। आई ऑलरेडी ड्रॉ अ सर्कल एंड टेल यू व्हाट इज इट्स बाउंड्री दैट बाउंड्री इज कॉल्ड सर्कमफ्रेंस। द डिस्टेंस अराउंड द बाउंड्री ऑफ अ सर्कल इज कॉल्ड द सर्कमफ्रेंस एंड डिस्टेंस अक्रॉस एंड एज यू नो दैट डिस्टेंस अक्रॉस द सर्कल थ्रू इट्स सेंटर इट इज कॉल्ड डायमीटर एंड फ्रॉम द रेडियस ऑफ अ सर्कल इज फ्रॉम इट्स सेंटर टू एनी पॉइंट ऑन द सर्कल बाउंड्री। व्हाट इज अनदर नेम ऑफ सर्कल बाउंड्री द अदर नेम ऑफ सर्कल बाउंड्री इज सर्कमफ्रेंस। ओके नाउ वी मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट पॉइंट दैट इज व्हाट इज सर्कमफ्रेंस। यू स्टडीड इट नाउ व्हाट इज पाई। इट इज अ ग्रीक लेटर फॉर पी एंड वेरी इंटरेस्टिंग द पाई इज द रेशियो ऑफ द सर्कमफ्रेंस ऑफ एनी सर्कल टू द डायमीटर ऑफ दैट सर्कल रिगार्डलेस ऑफ सर्कल साइज। दिस रेशियो ऑलवेज इक्वल्स टू पाई। याद रखिए कोई भी सर्कल है चाहे उसका साइज बड़ा है या छोटा है उसके जो सर्कमफ्रेंस है उसकी जो आउटर बाउंड्री और जो डायमीटर इसकी जो रेशियो है इसको पाई कहते हैं। और याद रखें चाहे बड़ा सर्कल है चाहे छोटा सर्कल है इट रिमेन द सेम। ओके सो आई हैव टू ड्रॉ सो इट विल बिकम इजियर फॉर यू टू अंडरस्टैंड। सपोज इफ दिस वन इज अ स्मॉल सर्कल। ओके सो बट आई से एंड आई हैव टू ड्रॉ अ डायमीटर आल्सो। ओके नाउ आई हैव टू ड्रॉ अ डायमीटर। सो आई हैव टू ड्रॉ अ डायमीटर। If draw a line which passes through its center, okay? So this one, okay? Look here. Now the ratio between the outer boundary
and this diameter. Suppose we have to take the measurement of diameter, we have to take the measurement of circumference, and the ratio between these two is equal to the value of pi. Similarly, if our circle is greater, in other words, if we have a big circle, then again the ratio between its boundary and this diameter is equal to this value pi, and this value pi will always equal, it will never be changed. Okay, clear? Now, do you know the value of pi? If anybody asks you, do you know the value of pi? Always remember, you have to answer, yes, I know our answer. What does this mean? यार देखिए, मेरी टीचर ने मुझे बताया था, मैं आपको बता रही हूँ, कोई भी आपसे पूछे कि व्हाट इज द वैल्यू ऑफ पाई, तो आपने उसका आंसर करना है यस आई नो अ आंसर. यस में कितने लेटर्स हैं? थ्री. देन यू हैव टू पॉज, पॉज के लिए कोमा यूज करते हैं, यहाँ क्या यूज करेंगे? पॉइंट. ओके, आई में कितने लेटर हैं? वन. नो में फोर. आ में वन. आंसर में सिक्स, जिसके आंसर होता है 3.1416, और ये वैल्यू है पाई की. If anybody asks you, do you know the value of pi? You have to answer, yes, I know a answer. Is it clear? Is it clear? Okay. How do you find the area of a circle by? Very easy. How do you find the area of a circle? By putting a formula. That formula is equal to pi r square. You know r is radius, pi is the ratio between the circumference and the diameter of any circle. It's all for today. Okay, so Allah Hafiz.